अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है दोस्तों। ठीक, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों ये 20 एम्पेयर बैटरी चार्जर है, ठीक है। जब इसको बिजली पे लगाते हैं तो इसकी ये वाली लाइट ऑन हो जाती है। जब चार्जिंग पे लगाते हैं तो ये बैटरी को चार्ज नहीं करता, ठीक है। ये वाली जो सुई होती है बिल्कुल भी इसका 1 एम्पेयर भी नहीं आ रहा, हालांकि सप्लाई इसकी ऑन है। जब ये बैटरी को चार्जर ना करे तो आपने सबसे पहले इसको चेक करना होता है। तो मैंने इसको सप्लाई पे चेक किया है, ठीक है। इसके 14 वोल्ट आ रहे हैं जो आउटपुट के होते हैं, लेकिन बैटरी को चार्ज नहीं करता। तो उस सूरत में आपने यहाँ पे जो चिमटे होते हैं ना, आपने अच्छी तरीके से इसको चेक करना होता है। तो मैंने आप यहाँ पे चेक करें, ठीक है, इसको टाका लगा दिया, फिर भी ये बैटरी को चार्ज नहीं करता। तो मैं आपको इसको लगा के दिखा देता हूँ, ठीक है। तो अगर इसमें भी फॉल्ट होता ना तो ये वाली लाइट ऑन नहीं होती। तो अभी ये बैटरी, ठीक है, अभी ये बैटरी पे इसकी लाइट ऑन है। तो आपने इसको 220 वोल्ट पे, ठीक है, लगा देना है इस वाले तार को, ठीक है, उतार देना है। फिर आपने चेक करना है कि ये वाली लाइट ऑन होती है। अगर ये लाइट ऑन हो फिर भी बैटरी चार्ज ना करे तो मैं आपको बताता हूँ इसका फॉल्ट कहाँ पर होता है, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पे इसको अभी मैं 220 वोल्ट पे लगा रहा हूँ, ठीक है। ये इसका स्विच है, तो इसको मैं अभी लगा रहा हूँ, ठीक है। फिर मुझे अभी यहाँ से ख्याल से इसको करना होगा। तो यहाँ पे चेक करें, मैंने इसको बिजली पे लगा दिया, ये फिर भी कोई इसमें मसला नहीं आ रहा, ठीक है। ये चार्जिंग नहीं कर रहा। ये आप चेक करें, इसकी सुई भी नहीं आ रही ना, तो ये आ रहा है, ठीक है। आपको पता है जब ये बैटरी चार्ज करता है ना, इसकी लाइट, ठीक है, चेंज हो जाती है, ठीक है। वो होती है वो ना रेड कलर की, ठीक है। तो मैं आपको चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो इसमें फॉल्ट कहाँ पर आ जाता है, तो यहाँ पे बिजली भी लगी हुई है, तो मैं आपको समझाता हूँ, ठीक हो गया दोस्तों। यहाँ पे होते हैं, ठीक है, डीसी डायोड, और यहाँ पे होता है 75 ये हमारे एफडी है, ठीक है। क्यों सप्लाई तो इसकी ऑन है। तो ये जब ये बैटरी को चार्ज ना करे ना तो इसका यही हिस्सा ख़राब हो जाता है। तो अभी मेरे पास ये ट्यूज़र है, इसको मैं शॉर्ट करता हूँ, देखना ये बैटरी को चार्ज करने लगता है, ठीक है। ये चेक करें, ठीक है। तो अभी मैं आपको एम्पेयर मीटर भी चेक करवा के दिखा देता हूँ। तो मैं इसको शॉर्ट कर रहा हूँ, ठीक है। ये बैटरी लो है इसकी, ये दोबारा चीज़ को लगाते हैं, ठीक है। ये चेक करें, इसके आ रहे हैं 14 एम्पेयर, ठीक हो गया। तो इसमें फॉल्ट कहाँ पर आ जाता है, जब इसको मैं छोड़ता हूँ, अगर आप इसको शॉर्ट करेंगे ना तो ये बैटरी तो चार्ज करेगा। अगर इसकी ये जो प्लस माइनस है ना, ठीक है, अगर ये आपस में शॉर्ट हो गए तो फिर ये ख़राब हो सकता है। तो यहाँ पे लगा होता है NPN, ठीक है, आपने इसको चेंज करना है। और यहाँ पे लगा होता है 4148, या यहाँ पे लगा होता है 15 वोल्ट का जिनर। तो आपने सबसे पहले इसको चेंज करना है, इंशाल्लाह आपका मसला हल हो जाएगा। अगर फिर भी मसला हल नहीं हो रहा तो फिर आपने इसी डायोड को चेक करना है, ठीक है। या आपने ऐसा करना है, इन सारों को चेंज करें तो ये बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो अभी मैं आपको ये कंप्लीट करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो आपने अच्छी तरीके से इसको भी लाजमी चेक करना है कि इसका कोई प्रिंट वगैरह ख़राब तो नहीं है, जो गेट का प्रिंट होता है। अगर ये मिस होगा फिर भी ये चार्जिंग नहीं करता।